हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल आर्यन टेक एंड गेमिंग। और आज है मेरे पास सभी का फेवरेट आईफोन 12 और आज मैं करने वाला हूं इसकी अनबॉक्सिंग एंड सिंपल सा रिव्यू। तो देखते रहिए आर्यन टेक एंड गेमिंग। लेट्स स्टार्ट। तो ये है आईफोन 12 का बॉक्स और बॉक्स काफ़ी स्लिम एंड ट्रिम हो गया है। ऊपर हमें अपने शानदार आईफोन की फ़ोटो मिल जाती है, साइड में हमें आईफोन की ब्रांडिंग मिल जाती है, यहाँ पर एप्पल का लोगो मिल जाता है। पीछे की तरफ आए तो हमें मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स मिल जाते हैं और फ़ोन की प्राइस मिल जाती है जो कि 84,499 रुपीज़ है। एंड मेरे पास है ब्लैक कलर 128 GB वाला वेरिएंट। खोलते हैं इस बॉक्स को। सबसे पहले हमें अपना आईफोन मिल जाता है, उसके बाद केबल मिल जाता है जो टाइप सी टू लाइटनिंग केबल है, कुछ डॉक्यूमेंटेशंस मिल जाते हैं, एक एप्पल स्टिकर मिलता है एंड सिम टूल मिलता है। तो हमें अपने बॉक्स में कोई भी अडेप्टर या ईयरफोन्स देखने को नहीं मिलता है। तो ये है हमारा आईफोन 12 ब्लैक कलर में और काफ़ी लाइट वेट है। नीचे हमें माइक्रोफोन, लाइटनिंग कनेक्टर एंड बिल्ट इन स्टीरियो स्पीकर मिल जाते हैं। साइड में हमें पावर बटन मिल जाता है और दूसरे साइड हमें अलर्ट स्लाइडर, वॉल्यूम बटन एंड सिम ट्रे मिल जाता है। पीछे की तरफ हमें अल्ट्रा वाइड एंड वाइड एंगल कैमरा मिलता है जिसका बेस मैट फिनिश में है और एप्पल का लोगो मिल जाता है। तो सिम ट्रे कुछ ऐसा लगता है और डुअल सिम सिस्टम को सपोर्ट करता है और इसमें 5G का भी सपोर्ट है। अब इसके लुक की बात करूँ तो ये आईफोन 5 से काफ़ी सिमिलर लगता है क्योंकि इसके एजेस को फ्लैट कर दिया गया है, जबकि पुराने मॉडल्स में इसके एजेस कर्व्ड होते थे। और ये आईफोन 11% थिनर है, 15% स्मॉलर है एंड 16% लाइटर हो चुका है। इसमें सिरेमिक शील्ड यूज़ किया गया है जो 4x बेटर ड्रॉप परफॉर्मेंस देता है। ये हमें मिलता है एरोस्पेस ग्रेड एल्यूमिनियम एजेस के साथ और स्पिल एंड स्प्लैश रेजिस्टेंट भी है। डिस्प्ले की बात करूँ तो 6.1 इंच का सुपर रेटिना XDR डिस्प्ले मिलता है और यहाँ OLED स्क्रीन भी देखने को मिलती है। बॉर्डर की थिकनेस भी काफ़ी कम कर दी गई है। एंड वेट की बात करूँ तो ये 164 ग्राम्स का है। तो प्रोसेसर की बात करूँ तो इसमें A14 बाइनिक चिप का यूज़ किया गया है जो कि अभी तक का सबसे फास्टेस्ट प्रोसेसर है। तो फास्ट तरीके से कर दो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब। कैमरे की बात करें तो हमें 12 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा मिल जाता है जिसमें वाइड एंड अल्ट्रा वाइड दोनों है और फ्रंट कैमरा भी 12 मेगापिक्सल का मिल जाता है। ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ आता है हमारा वाइड लेंस। स्मार्ट HDR3 को सपोर्ट करता है। नाइट मोड का सपोर्ट सभी कैमरा में है, इवन इन द फ्रंट कैमरा, दैट इज टू गुड। आईफोन 12 का कैमरा काफ़ी अच्छा है एंड बहुत सारे मोड्स हैं इसमें। मैंने कुछ शॉट्स अपने आईफोन 12 से लिया है, आप देख सकते हो। फोटोज़ अंदाज़ा लगा सकते हो कि कैमरे के परफॉर्मेंस में काफ़ी बेटरमेंट किया गया है और काफ़ी चेंजेस एंड अपग्रेड लाए गए हैं जो कि बहुत अच्छी बात है। साउंड क्वालिटी तो इसका नेक्स्ट लेवल है और बहुत ही बढ़िया है। मैं आपको साउंड क्वालिटी सुना देता हूँ। बैटरी लाइफ की बात करें तो बैटरी लाइफ इसकी थोड़ी बेटर हो सकती थी क्योंकि बैटरी इसकी काफ़ी जल्दी ड्रेन आउट हो जाती है। फेस आईडी की बात करें तो फेस आईडी में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट्स की गई है। अब फेस आईडी बहुत ही फास्ट एंड एक्यूरेटली काम करता है। कलर्स की बात करूँ तो इसमें 5 अमेजिंग कलर्स आते हैं और वो है ब्लू, रेड, ब्लैक, वाइट एंड ग्रीन और सारे के सारे काफ़ी अच्छे लगते हैं। इस साल एप्पल ने एक बहुत अच्छी चीज़ इंट्रोड्यूस की है और वो है मैगसेफ एक्सेसरीज़। फ़िलहाल हमारे पास 3 ही मैगसेफ एक्सेसरीज़ हैं और वो है मैगसेफ केस, मैगसेफ वॉलेट एंड मैगसेफ चार्जर। मैगसेफ एक्सेसरीज़ हमारे आईफोन के साथ मैग्नेट्स के थ्रू अटैच हो जाते हैं। मैगसेफ एक्सेसरीज़ बहुत सारे कलर्स में आते हैं और हम इसे मिक्स एंड मैच करके यूज़ कर सकते हैं। तो ये थी हमारे एप्पल आईफोन 12 की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो और पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं ऐसे ही टेक एंड गेमिंग कंटेंट्स लाता हूँ अपने चैनल पे। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, व्यस्त रहो, मस्त रहो। बाय।